हे गाइस, दिस इज वैभव एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। तो भाई आज की वीडियो में तुम्हें देख के पता लग ही गया होगा कि हम करने क्या वाले हैं। तो यार थोड़ा सा बता दूं, आज की वीडियो में हम रिव्यू और छोटी सी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं विच इज ऑफ दिस कीबोर्ड टैग मैकेनिकल वॉरियर। और भाई तुम लोगों से बहुत के मन में सवाल होगा कि यार ये मेरा रिव्यू यूनिट है या फिर खरीदा है मैंने। भाई ये कोई रिव्यू यूनिट नहीं है, मैंने खुद के लिए खरीदा है। और मतलब मैं सारे ओपिनियंस बताऊंगा अपने कि मैंने क्यों इस कीबोर्ड को खरीदा है और ऐसा क्या है इस कीबोर्ड में। और जिस प्राइस पॉइंट पे आता है विच इज 2200 रुपीज, सो वाई शुड यू बाय दिस कीबोर्ड, क्या क्या मिलता है तुम्हें इसके साथ। तो यार चलिए शुरू करते हैं। Where you I will be miles high in the deep. Where you सो गाइस यार फटाफट से बात कर लेते हैं इसके कुछ फीचर्स और प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। तो यार देखो, इसका जो वेट है, सबसे पहले थोड़ा स्पेक्स के बारे में बात करते हैं। तो इसका वेट अराउंड 1.2 kg है विच इज़ क्वाइट गुड। और यहाँ पे जो आपको की स्विचेस की लाइफ स्पैन देखने को मिलती है वो अराउंड अराउंड 50 मिलियन स्ट्रोक्स है, जो कि एक नॉर्मल चेरी एमएक्स की होती है। तो यार मतलब एक तरीके से इक्विवेलेंट ही मानो टू चेरी एमएक्स। और जिस प्राइस पॉइंट पे आता है, द प्राइस पॉइंट ऑफ 2200 रुपीज ऑन ऑनलाइन, एंड इफ यू गो नाउ, अभी की बात कर रहा हूँ मैं, इफ यू गो ऑफलाइन देन यू गेट दिस कीबोर्ड अराउंड फॉर 2500 to 26 रुपीज। तो यार देखो, अब सबको पता है यार, थोड़ी ऑफलाइन में प्राइसिंग बढ़ चुकी है, ऑनलाइन में प्राइसिंग अपने आप पता ही होती है यार, वो अपना सामान निकालने के लिए अपनी प्राइसिंग गिराते हैं। तो यार अगर हम बात करें इस कीबोर्ड के जो स्विचेस हैं, वो स्विचेस कौन से हैं भाई, कौन से मैकेनिकल स्विचेस यूज किए गए हैं। तो इसमें यूज किए गए हैं आउटल्यून के ब्लू स्विचेस, जो कि यार एक स्वीट स्पॉट है अगर मैं कहूँ तो मेरे लिए। देखो, अगर हम बात करें यार मैकेनिकल स्विचेस के बारे में ना, तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे स्विचेस देखने को मिलते हैं अराउंड इन इन द कैटेगरी ऑफ ब्लू। जैसे आपको चेरी एमएक्स देखने को मिलते हैं, उसके बाद गेट्रॉन हो गए, फिर आउटम्यून हो गए, खेल ब्लू स्विचेस हो गए, और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो गाइस, इफ यू टॉक अबाउट द अनबॉक्सिंग, तो यहाँ पे देख सकते हो यार, सामने बॉक्स रखा हुआ और यहाँ पे तुम्हें ऊपर की तरफ एक टैग का लोगो देखने को मिल जाता है, वो रियल ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, और टैग का बहुत ही प्यारा लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि मेरा बहुत फेवरेट है। और यार अगर हम बात करें बॉक्स के चारों तरफ की या फिर तीनों तरफ की, तो तीनों तरफ आपको ब्रांडिंग देखने को मिलती है, वॉरियर मैकेनिकल कीबोर्ड। और टॉप साइड पे आपको यहाँ पे एक मतलब हैंडल देखने को मिलता है जिसके थ्रू आप इसे कैरी कर सकते हो, विच मेक्स इट यूनिक इन द सेंस ऑफ पैकेजिंग। और बैक साइड पे आपको कुछ की फीचर्स देखने को मिलते हैं जो कि इस कीबोर्ड को पूरी तरीके से जस्टिफाई करते हैं। तो यार अब बिना किसी देरी के, मतलब लेट मी ग्रैब माई नाइफ एंड कट द सील। और यार फिर जैसा कि देख सकते हो यार, जैसे ही मैं सील खोलता हूँ ना, मतलब मुझे ऐसा, मतलब मैंने जब हाथ में लिया था कीबोर्ड, मुझे बिल्कुल भी चीप फील नहीं हुआ था, जो कि क्वाइट गुड, साउंड्स गुड। क्योंकि यार चीप फीलिंग ना बड़ी अजीब होती है यार, अगर आप 2200 का कीबोर्ड खरीद रहे हो तब भी आपको एक चीप फीलिंग आ रही है, तो वो चीज बिल्कुल भी नहीं थी। और इसका पैकेज यार बड़ा प्यारा है, मतलब पूरी जो बॉक्स है ना इसकी, मतलब मुझे किसी भी एंगल से इसको ऐसा नहीं लगा कि यार ये चीप है यार, बट अब क्या खरीद लिया मैंने, मतलब मुझे बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं हुआ। और जो यार इसमें स्विचेस यूज किए गए हैं, एज यू ओपन द बॉक्स, तो यार यहाँ पे तुम्हें एक मैनुअल देखने को मिलती है। और इसमें जो स्विचेस यूज किए गए हैं वो गए हैं आउटम्यून स्विचेस, विच इज ब्लू स्विचेस। और यार ये एक तरीके से स्वीट स्पॉट है। मैं अब बताता हूँ यार कैसे, क्योंकि देखो अगर हम बात करें चेरी एमएक्स की, ये मेरा प्रेफरेंस है, आपका प्रेफरेंस कुछ और हो सकता है, बट अगर हम बात करें चेरी एमएक्स की, तो चेरी एमएक्स में जो स्विचेस आते हैं वो इतने मतलब सेटिस्फाइंग क्लिक नहीं है उनका, जितना सेटिस्फाइंग क्लिक आउटन्यून का है। बट इनसे उनसे थोड़ा लाउड है ये चेरी एमएक्स से, बट इससे भी लाउड एक आता है, वो है गेट्रॉन। बट गेट्रॉन इतना ज्यादा लाउड है कि यार वो बहुत ज्यादा मतलब एनोइंग हो जाता है फिर। तो ये एक स्वीट स्पॉट है, दैट्स व्हाई आई बाइट आउटम्यून स्विचेस। और यार ये जो कीबोर्ड है ना, मतलब तुम अभी देखना आ गए तो मैं क्या क्या इसके पुल बांधूंगा। और भाई मतलब बिल्ड क्वालिटी, मतलब हाथ में आते ही यार बिल्ड क्वालिटी में मजा आ गया मुझे, बिल्कुल मजा आ गया। और यार यहाँ पे जैसा कि तुम देख सकते हो रिस्ट रेस्ट देखने को मिलता है, छोटा सा रिस्ट रेस्ट है, एक तरीके से कह भी सकते हो रिस्ट रेस्ट और नहीं भी कह सकते हो। वहीं बात करें यार केबल की, तो मुझे कौन लगा कि यार इसका केबल जो है, मतलब यूएसबी जो पोर्ट है, वो बिल्कुल भी मतलब बिल्कुल भी क्या गोल्ड प्लेटेड नहीं है, तो यार वो अच्छी बात नहीं लगी। वहीं बात करूं यार केबल की, तो केबल ब्रेडेड मिल देखने को मिलती। वही बात करूं यार इस कीबोर्ड में जो लाइटनिंग इफेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं यार, तो उन लाइटनिंग इफेक्ट्स को आप आराम से मतलब ओवर कर सकते हो, जैसे कि फंक्शन प्लस स्क्रॉल की दबाकर। और उसके थ्रू आप सारे ही जितने भी आपके मतलब यहाँ पे लाइटनिंग इफेक्ट्स मिल जाते हैं, उनके थ्रू उनके साथ गो थ्रू कर सकते हो, और जो आपको पसंद आए यार वो लगा सकते हो। और जैसा कि आप स्क्रीन पे भी देख रहे होगे कि मैंने यहाँ पे आपको कुछ स्क्रीन में इफेक्ट्स भी दिखाए हैं। इसमें करीबन करीबन 11 से 12 इफेक्ट्स तो मैंने गिने हैं, और बहुत सारे ऐसे इफेक्ट्स हैं,
हैं और इसमें आपको मतलब 5 या 5 ऐसे इफ़ेक्ट्स मिलते हैं जो कि वे पहले से ही इसमें सेव्ड होते हैं और उनको आप थोड़ा बहुत कस्टमाइज़ भी कर सकते हो अगर आप करना चाहो तो। तो यार दिस इज़ फॉर दिस लाइटनिंग इफ़ेक्ट। अगर मैं बात करूँ यार इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी में यार ये पूरा प्रोडक्ट जो है प्लास्टिक का बना हुआ है और जिसमें जो प्लास्टिक यूज़ की गई है यार वो बहुत ज़्यादा प्यारी है। मतलब मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि इतनी अच्छी क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी एट दिस प्राइस पॉइंट और मतलब वेट से ही पता लग जाएगा कि हाँ यार, एट द वन मतलब इस प्राइस पॉइंट पे आपको इतनी अच्छी चीज़ देखने को मिलना वो बहुत मुश्किल हो जाता है। थोड़ी कॉन्स की बात करते हैं, बहुत हो गई मतलब तारीफ़ें, तो थोड़ा कॉन्स की बात करते हैं। देखो यार इसकी अगर पैकेजिंग की बात करूँ तो पैकेजिंग में तुम्हें की कैप ओपनर नहीं मिलता है, जो कि आई थिंक इस प्राइस पॉइंट में तुम्हें देखने को मिल सकता था। आराम से वो दे सकते थे, की कैप ओपनर तो दे ही सकते हैं क्योंकि अगर आपको कीबोर्ड को साफ करना है ना यार, मतलब बहुत मुश्किल हो जाता है इतने सारे 104 स्विचेस को अपने हाथों से निकालना। इट्स क्वाइट डिफिकल्ट भाई। तो एक की कैप ओपनर तो दे सकते थे यार टैग आप, बट फिर भी किसी और यार अगला जो मेरा जो कॉन है वो किसी के लिए कॉन हो सकता है और किसी के लिए नहीं। देखो यहाँ पे लाइटनिंग इफेक्ट्स हैं, इसमें आप इससे ज़्यादा इफेक्ट भी नहीं मतलब इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते यार, क्योंकि एट द प्राइस पॉइंट ऑफ 2200 रुपीज़ या तो आपको बिल्ड क्वालिटी अच्छी मिलेगी या फिर एस्थेटिक्स अच्छे होंगे तो वहाँ पे बिल्ड क्वालिटी गिर जाती है और ये मैंने बहुत से कीबोर्ड में देखा है, बहुत से कीबोर्ड में। और लोग नहीं सोचते हैं यार ये चीज़ मतलब कीबोर्ड लेते हुए बस अच्छी लाइटिंग मिल गई तो हो गया। और एक कॉन ये भी है यार जो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल कॉन माना जाएगा यार, क्योंकि इसकी ब्राइटनेस लेवल जो है ना आरजीबी की वो थोड़ी-सी कम है यार, थोड़ी-सी ज़्यादा होती तो इट्स चुम्मेश्वरी कीबोर्ड हो जाता तुम्हारे लिए एट दिस प्राइस पॉइंट। तो भाई यहाँ पे साउंड टेस्टिंग की बात करें यार तो कैसा साउंड करता है ये कीबोर्ड, तो भाई सुनो मतलब मेरे को तो मजा आ गया यार। मतलब मैं तो चाहता था कि ऐसा सेटिस्फैक्टरी साउंड कीबोर्ड मिले, तो तुम भी सुनो यार। यहाँ पे मैं कुछ ऐसे मतलब एक छोटा सा अपना इंट्रो टाइप करेंगे हम अपने किसी भी यूट्यूब वीडियो का छोटा सा, तो लेट्स डू इट। तो यार यही थी कुछ आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना और इस कीबोर्ड की आपको बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक मेरा अमेज़न एफिलिएट से कुछ भी बाय नहीं किया है तो भाई अगर आपको कुछ बाय करना है अमेज़न एफिलिएट से तो जाओ यार बाय कर लो भाई। इट्स हेल्प मी एंड हेल्प्स माय चैनल आल्सो। तो भाई तब तक के लिए मैं आपको मिलता हूँ अपनी नई वीडियो में। टिल देन गुड बाय। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.